अब बच्चे को बफ कैसे कराना है वो मैं आपको बताती हूँ। जैसे बच्चे को 15 मिनट दूध पिलाते, 15 मिनट या 20 मिनट समझो, इधर 10 मिनट इधर 10 मिनट, 20 मिनट पिलाए। उसके बाद अपन बफ कराते, जैसे बच्चे को ऐसे कंधे पे लेना चाहिए। जैसे कंधे पे लेके बच्चे को, ये जो शर्ट में है सल भी नहीं आना, आगे से पीछे से ऐसे अच्छे से कर देना। फिर इसके बम के ऊपर ऐसे थोड़े से हाथ जरा टाइट रखना, थोड़ा टाइट रखना हल्के से। जिसके बाद ये हाथ जो है ये बच्चे का ऐसा रखना, ये हाथ ये बराबर है, ऐसे हाथ रख के ऐसे यहाँ पे थपथपाना जरा, तो बच्चा आराम से बफ लेता। 5 मिनट में बफ लेता। अगर 5 मिनट में नहीं लिया फिर भी अपन 10 मिनट तक ट्राई करना, क्योंकि बफ नहीं लिए बच्चे फिर उनको वॉमिटिंग हो जाती, जैसे मतली मतली हुए वैसा हो जाता बच्चों को, सो नहीं पाते बच्चे। इसलिए बफ कराना बहुत जरूरी है। जैसे अब 10 मिनट तक लिए फिर भी बफ नहीं आया बच्चे को, तो बच्चे को क्या करना चाहिए, ऐसे क्रॉस सुला देना चाहिए। क्रॉस ऐसे सुला के फिर ऐसे पीठ थपथपाना चाहिए, क्योंकि एक महीने का बच्चा रहता है उसको तो अपन एक तरफ का पिलाते ही उनको बफ आ जाती। जैसे 2 महीने का बच्चा होता तो समझो थोड़ी भूख बढ़ती बच्चे की, तो अपन जरा दोनों तरफ पिलाने के बाद फिर बफ कराना चाहिए। से बीच बीच में बच्चे छोड़ देते कर देते, तो अपन क्या करना, बफ कराए बिना छोड़ना नहीं बच्चों को। वो थोड़ी देर के उनको नींद ही नहीं आती, बेचैन बेचैन हो जाता बच्चा बफ नहीं लिए तो। इसलिए बफ कराना बहुत जरूरी है बच्चों को अपने को। बफ कराए नहीं कराए नहीं, अगर बफ नहीं भी लिया समझो, तो ऐसे क्रॉस सुला के उसको हल्के हल्के हाथ से ऐसे पीठ पे थपथपाना, तो बच्चा फिर भी बफ लेता।